हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज मैं जा रहा था गाड़ी की सर्विस कराने, मतलब वॉश कराने। तो मैंने देखा कि कुछ इस तरह के मनाजिर थे गाड़ी के। ये देखिए आपको ये देखिए, गाड़ी का टायर बिल्कुल फ्लैट हुआ है, बिल्कुल फ्लैट। और ये देखो टायर में हवा कितनी है, चेक करो ज़रा, हवा चेक करो आप। ये टायर पंचर है। अभी हम जाएंगे इसे ठीक करवाएंगे और उसके बाद गाड़ी को वॉश करवाएंगे, क्योंकि गाड़ी बहुत ज़्यादा गंदी है। और फिर आपको मिलते हैं, तो अपना व्लॉग शुरू करते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। अब हम जा रहे हैं ये टायर सही करवाने, फिर उसके बाद जाएंगे हम सर्विस कराने। तो चलें फिर आपको टायर शॉप पे जाके मिलते हैं। ओके। तो जनाब इसमें निकल आए हैं 5 पंचर। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, सारे पैसे तो इधर ही लग जाने, सर्विस क्या कराऊँगा घंटा। और ये आप देख सकते हैं टायर खुला हुआ है, पंचर लग रहा है। अब चलें फिर आपको सर्विस स्टेशन में। तो जी मैं यहाँ पे आ गया हूँ सर्विस कराने। तो अभी गाड़ी को सर्विस कराऊंगा। ये आप देख रहे हैं अभी गाड़ियाँ सर्विस हो रही हैं, इन गाड़ियों के बाद मेरी बारी है। तो ये बाइक खड़ा है, तो उसके बाद फिर मिलते हैं, आपको दिखाएंगे कि कैसे वॉश करते हैं और कैसे सर्विस करते हैं। फिर आपसे बातचीत करेंगे मिलके, ठीक है। It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. ये गाड़ी हमारी वॉश हो गई है, तो अब कपड़ा मारेंगे और गाड़ी मारे वाले, तो फिर हम घर जाएंगे और घर जाकर सुकून से बैठ के पढ़ेंगे। और इस ब्लॉग को भी एडिट करना है, तो बिज़ी डे और काफ़ी ख़र्चा आता है गाड़ी को जब आप सही तरीके से रखो ना, तो काफ़ी ख़र्चा आता है। तो अब चलते हैं, आपको जब साफ़ हो जाती है तो फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। I wanna start a revolution. I don't break down, you can never break me. I won't stay down, pushing till I'm daisies. I'm on top now, I'll be kissing babies. Call me out, president, boss, school, hate me. I'ma trust my gut, you don't faze me. ये हम वॉश करा के आ गए हैं, तो अब हमने ऊपर जाना है और इस ब्लॉग को एंड कर देना है यहीं पे। तो अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा, और सब्सक्राइब करना तो ना भूलिएगा, और प्रेस द बेल आइकन सो यू नेवर मिस एनी अपडेट फ्रॉम मी, ओके। और मुझे कमेंट में सजेशन दीजिएगा अगली कौन सी वीडियो लाऊं। मुझे तो जो सही लगी मैंने वीडियो बना ली, ठीक है। तो मुझे कमेंट में बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी है, और अपने दोस्तों यारों के साथ शेयर करिएगा। और क्या कहें, और हाँ, फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड ट्विटर, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। तो जल्दी जाओ और मुझे फॉलो करो वहाँ पे, ठीक है। वहाँ पे आपको अपडेट मिल जाया करेगी कि व्लॉग आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। जल्दी जाओ, अब भी जाके फॉलो करो, अब भी जा। मिलते हैं किसी अनदर वीडियो या व्लॉग में, तो मुझे इजाज़त दीजिए और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। स्टे सेफ, स्टे एट होम, स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफ़िज़।